अरे नहीं, मेरे इस खड़ूस भाई को पता चल गया है कि मैं चंपा के साथ पार्टी में जाने वाली हूँ, तो इसने मुझे इस गड्ढे में कैद कर दिया। इसको तो अभी मजा चखाती हूँ। अच्छा हुआ कि मैंने प्लान बी में इस कार को सीक्रेट जगह में छिपा दिया था। हाँ, इसके टायर किसने खोल दिए? ये चिंकी अपनी हरकतों से बाज नहीं आने वाली। इसको तो सीक्रेट फार्म हाउस पर ले जाता हूँ। जाहिर मेरी चप्पल टूट गई है। हाँ, इसका इंतजाम तो मैंने पहले ही कर दिया था। अब चुपचाप इसे पहनो और दौड़ती रहो। अरे, इस पागल ने मेरे कपड़ों में क्या डाल दिया? ये बहुत ठंडा है। चिंकी भागो भागो, तुम्हारे जाहिल भाई डमरू को चकमा देकर तो मजा ही आ गया। ओह, तो यहाँ पार्टी चल रही है इनकी। अभी इनके खाने में जमाल गोटा मिला देता हूँ। अरे, इसे तो गलती से मैंने ही खा लिया। छी, अब अगले 2 घंटों तक टॉयलेट में ही रहना